नमस्कार दोस्तों, ये हीरो स्प्लेंडर मोटरसाइकिल है। ये देखिए, ये हीरो स्प्लेंडर मोटरसाइकिल है और इसके इंजन में से एक आवाज़ आ रही है। इसकी क्रैंक मिट गई है, ख़राब हो गई है, उसके बेरिंग वगैरह टूट गए हैं। इस वजह से इसके इंजन में से आवाज़ आ रही है। हम आपको वो आवाज़ सुनवाते हैं। तो इस तरह की आवाज़ यदि आपकी मोटरसाइकिल से आती है तो आप इसको समझ सकते हैं कि ये क्रैंक की आवाज़ है। इसी तरह से मिलती जुलती आवाज़ इसकी पिस्टन की भी आती है। तो हम आपको इसको खोल के दिखाते हैं, इसका इंजन वगैरह हम खोलेंगे और फिर हम आपको दिखाते हैं कि क्रैंक की आवाज़ क्यों आ रही थी। देखिए दोस्तों, इसका हमने हेड ब्लॉक उतार लिया है और क्रैंक में ये जो आप देख रहे हैं, ये क्रैंक की ही प्ले है। ये देखिए, क्रैंक अंदर से ख़राब हो जाने के कारण ये प्ले दिखाई दे रही है। इसका हम एक प्रैक्टिकल और आपको दिखाएंगे कि क्रैंक को कैसे हम समझ सकते हैं कि ये ख़राब हो गई है। इस पर आप ये जो पिस्टन है, ये देखिए पिस्टन, बिना इंजन को खोले हम पिस्टन को देख के भी समझ सकते हैं कि इसकी क्रैंक मिट गई है। क्रैंक के जो अंदर बेरिंग होते हैं वो टूट चुके हैं, क्योंकि जो उसकी एमरी बनती है ऑयल में मिक्स हो करके, क्रैंक की वो ऑयल में मिक्स हो करके यहाँ पिस्टन के ऊपर भी आ जाती है। तो ये देखिए, ये जो इसमें रगड़ दिखाई दे रही है, ये स्क्रैच दिखाई दे रहे हैं, पिस्टन यहाँ पर ये घिस चुकी है। तो ये उसी का नतीजा है। क्रैंक मिटने के संकेत हैं ये हमारे, जो कि ये पिस्टन पर दिखाई दे रहे हैं। इससे आप समझ सकते हैं कि हमारी मोटरसाइकिल की क्रैंक ख़त्म हो चुकी है। ये हमने स्प्लेंडर की क्रैंक को बाहर निकाल लिया है और ये देखिए, ये इस इंजन में जब फिट थी ये, तो इस तरह से आवाज़ कर रही थी। तो इसी के पिन बेरिंग की कनेक्टिंग ये कट जाती है, इस वजह से इसकी आवाज़ आने लगती है। ये देखिए, ये कितनी ख़राब तरह से ये कट गई है। और जब इसका ये हम बनवाएंगे और इसको बनने के बाद जो इसके अंदर के बेरिंग और ये पिन वगैरह कनेक्टिंग वगैरह बाहर निकलेगी, तो हम आपको दिखाएंगे कि इसकी कितनी ख़राब हालत थी। तो हम इसको अब बनवाने के लिए भेज देते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने क्रैंक को रिपेयर करवा लिया है। इसकी हमने कनेक्टिंग का सेट पूरा डलवाया है, इसका पिन बेरिंग और ये कनेक्टिंग, और इसके हमने दोनों बेरिंग चेंज करवाए हैं। ये देखिए आप, तो क्रैंक नई हो चुकी है और इसकी पुरानी कनेक्टिंग देखिए आप, पुरानी कनेक्टिंग, और इसका बेरिंग तो पूरा, ये सिर्फ इतना ही हिस्सा बचा हुआ है बेरिंग का, ये जैसा कि आपको दिख रहा होगा। गाड़ी फिर भी आवाज़ करते करते चल रही थी धीरे धीरे। तो आप देख सकते हैं इसकी क्या हालत हुई है। इसी तरह की आप हालत इसकी देख सकते हैं, इसकी पेन की क्या हालत हुई है। तो ये सब होता है समय पर सर्विस ना करवाने से, समय पर ऑयल ना बदलवाने से। यदि आप किसी कारणवश समय पर सर्विस नहीं करवा पा रहे हैं तो 10 मिनट का तो समय दीजिए कि कम से कम ऑयल हम चेंज करवा सकें। समय पर कम से कम ऑयल चेंज तो होना ही चाहिए, और कुछ हो ना हो। तो यदि आप समय पर ऑयल नहीं बदलवाएंगे तो आपको लगभग कम से कम इतना खर्चा हो सकता है, और इससे ज़्यादा भी खर्चा हो सकता है। इंजन बनवाने में आपको 5 से 8 हज़ार रुपये तक खर्चा करना पड़ सकता है। तो समय पर ऑयल बदलवाएं, अपनी गाड़ी की देख रेख करें और असुविधा और ज़बरदस्ती के खर्चे से बचें। वीडियो आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट करके बताएं, और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।